हाँ राम राम सा। राम राम सा। कई नाम आपको? मारो नाम लेरू। अच्छा लेरू बोपा जी। हाँ सालवी। हाँ लेरू बोपा जी, लेरू जी सालवी। हाँ। एंड गांव गंगापुर, गंगापुर सोरती दरवाजा। दरवाजा। अच्छा ये हाथ में जो था फाइटोसाइन है, हाँ या न लेबा का पहली कई कई तकलीफ ही था शरीर में? मेरे को सांस भी चढ़ता है। अच्छा सांस की तकलीफ भी है आपके? हाँ। अच्छा जो यह तकलीफ कतरा दिनों ये सांस की तकलीफ? हमारे 2-3 साल में। अच्छा 2-3 साल हूँ तो यह डब्बी लेबू था शरीर में कई कई फर्क पड़ो? हमारे शरीर में बगदो जो भी सब बांटे पंगे। अच्छा सब बगदो बान फग्यो, बाहर भंगे। यानी खांसी जो हाँ। खांसी सांस को जो भी हो वो सब बान फग्यो। सब बांटे पंगे। हाँ पहली बीड़ी ने पीनी आती है, दबो बीड़ी पी। अच्छा दबो बीड़ी बढ़िया बढ़िया हाँ। बढ़िया। तो यह डब्बियों थेनी ये मुँह थेनी संतुष्ट हो? हाँ बहुत संतुष्ट। अच्छा तो और भी लोग लेनी चाहे? और ये लेनी चाहिए। अच्छा तो वाह ठीक है। यह दवाई धान कोई दिल्ली? या तो चेतन जी महाराज। अच्छा चेतन महाराज गंगापुर वाला है ना? हाँ। चलो ठीक है। तो वहाँ एक बार बोल दो जय मोरिंगो। जय मोरिंगो।